मेरा नाम मोहम्मद हुमायूं है और मैं NHN पाकिस्तान में रिसोर्स सेंटर कोऑर्डिनेटर हूं। आप सबका बहुत शुक्रिया कि आपने हमें ज्वाइन किया। आई वुड रिक्वेस्ट कि आप लोग अपने आप को इंट्रोड्यूस करवा दें चैट बॉक्स में। आज का वेबिनार जो है वो एक बहुत इम्पोर्टेंट टॉपिक है, ह्यूमैनिटेरियन सेक्टर का, ह्यूमैनिटेरियन रिस्पॉन्स का, लीव नो वन बिहाइंड। और इस वेबिनार को हमें फैसिलिटेट कर रहे हैं मिस्टर एजाज खान। Ijaz Khan is a renowned development and social activist working in the humanitarian sector since 2009 with different national and international organizations. He started his career as a social activist after completing graduation from University of Peshawar. He is an active member of different emergency clusters under the supervision of different UN agencies and government departments. He is also a member of different cluster strategic advisory groups and technical working groups. He facilitated the drafting of different TORs, SOPs, and strategies to co-op emergency situations faced by a large number of communities in Pakistan. He is an active member of two working groups under the umbrella of START Network and has affiliation with different humanitarian networks such as Disaster Ready, VAVA, and UConn School of Social Work. He is currently working as a program officer with PRDS since 2017. Ijaz sahab, aapka bahut shukriya ki aapne hame is webinar mein aaj facilitate kar rahe hain. Over to you. Thank you very much, Humayun sahab. Aap logon ka bahut bahut shukriya. Main aapko NHN ke platform par aap sab logon ko khush aamadeed kehta hoon. इससे पहले कि हम शुरू करें प्रेजेंटेशन को, मैं आप लोगों के साथ एक वीडियो है उसको शेयर करना चाहता हूं। Refugee in Pakistan, I was refugee in Iran, I was refugee in Dubai, and now I'm a refugee in France. Les gens, quand tu es handicapé, ils n'essaient même pas de voir ce que tu es capable de faire, mais ils te jugent à travers ton handicap. Haberme vendido no fue una buena idea. यहाँ की लड़कियां कुछ नहीं कर सकती। लाइट रही, उद्यान रही, हम लोग माल बचाओ उद्यान में। अगर मम्मी फूली तो भी नहीं, सब नहीं, नहीं मुश्किल नहीं हो। Porque se todo mundo tivesse alimento em casa, ela podia raciocinar. Então, poderia ser pobre, mas teria a inteligência na cabeça para poder sair dali. Parce que na mukil muto muto, a zona missiona e onza matindelai. I've left my husband to be with a woman, and for me that's a huge step in my country as an African woman to do that. I do have a strong voice and I'm strong as a woman speaking for myself. Nous devons dire au monde que nous existons, que vous êtes là, et je suis sûr qu'aucune misère, aucune pauvreté extrême n'est pas une fatalité. On peut la combattre. Famille
इस वीडियो का की शेयर करने का मकसद ये था कि इसमें एक करेक्टर आपने देखा होगा कि एक बंदा है, कहता है कि मैं पाकिस्तान में भी रिफ्यूजी था, मैं ईरान में भी रिफ्यूजी था और मैं अब फ्रांस में भी रिफ्यूजी हूँ। तो जो टॉपिक है लीव नो वन बिहाइंड, इस बड़ा ज़बरदस्त टॉपिक है और उसमें बहुत सी चीज़ें आप ले सकते हैं, लेकिन हम इसको थोड़ी सी ह्यूमैनिटेरियन कॉन्टेक्स्ट में जाते हैं। इसका ये मतलब है कि तमाम शक्लों में जो गुर्बत इस हमारे माशरे में है, इस दुनिया में है, इसको अगर अपराध के उमूदी तौर पर हो या हॉरिजॉन्टली इन ग्रुप्स में हो, उसको हम किस तरह यानी ऐसे इकदामात कर सकते हैं, ऐसे तेज़ रफ्तार तरीके से हम इंफॉर्मेशन कलेक्ट कर सकते हैं और जिसमें हर एक पर्त को वो आसानियाँ हर एक पर्त के लिए हो जो दूसरे जो खुशहाल माशरे हैं, जो खुशहाल माशरों में जो लोग ज़िंदगी गुजारते हैं उनको हासिल है। ऐसी ही सहूलतें हम चाहते हैं कि उस उन अपराध के लिए भी हो जो उनको मयसर ना हो और जिसको प्रोग्रेसिव यूनिवर्सलिज्म भी कहते हैं। इसको अगर हम सस्टेनेबल डेवलपमेंट के कॉन्टेक्स्ट में देखते हैं तो इसमें जो हमने जो प्लेजेस की है SDGs में और जो इंटरनेशनल कम्युनिटी जो है उस पर जो इंटरनेशनल कम्युनिटी के जो जो वादी की है SDGs में लीव नो वन बिहाइंड कर अगर हम इस तनाजर में देखें तो पहले से जो SDGs जो मुरतब की गई है उसमें जो लोगों को जो सहूलतें हैं मयसर है वो जो खुशहाल है बनिस्बत उन लोगों के जो जिसको ये सहूलतें मयसर नहीं है, तो हम मार्जिनलाइज जो कम्युनिटी है उनको एफर्ट्स करके उनको आइडेंटिफाई करके उनको उस लेवल पर ले आना है जो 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 पहले से जो लोग उन लोगों के बराबर लाना है जो ऑलरेडी ये चीज़ें उनको अवेलेबल है और उसको वो इंजॉय करते हैं या उनको उसकी खुशहाली की वजह है। अच्छा, इसमें ये भी है कि गुर्बत के खात्मे की भी बातें होती है और इस बात को भी यकीनी बनाना है कि जो वाज़े तौर पर जो अमल करने के लिए जो मुख्तलिफ प्लेजेस इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन ने की हैं उस पर भी अमल करना है। व्हेन इम्प्लीमेंटिंग द प्रोग्राम ऑन लोकल लेवल इट इज़ इम्पेरेटिव टू मेक श्योर टू रीच आउट द फर्दस्ट बिहाइंड फर्स्ट। दिस अप्रोच ऑफर्स अपॉर्चुनिटी एंड प्रोसेस। ये जो अप्रोच हम अडाप्ट कर रहे हैं इसके लिए कुछ चैलेंजेस भी है और उसमें ये है कि रिगार्डिंग द क्वेश्चन हाउ टू मेजर द इम्प्लीमेंटेशन ऑफ लीव नो वन बिहाइंड। अगर हम प्रोग्राम ऐसा डिज़ाइन करते हैं कि जो मार्जिनलाइज कम्युनिटी है उसको एक लेवल पर ले आते हैं तो इसके लिए फिर ये भी एक चैलेंज है कि हम इस पैरामीटर पर उसको किस तरह पनप सके जब कि ये बंदा हर एक बंदे तक हम पहुंच गए हैं, तो ये भी एक चैलेंज है। बहरहाल चैलेंजेस ओवरकम हो सकते हैं लेकिन जब आपका काज जो है ना वो काज आपका एक माशरे की बेहतरी के लिए हो, लोगों को ऊपर लाने के लिए हो, बहुत से चैलेंजेस आ सकती हैं। तो ये मेन चैलेंज जो इसमें है कि अगर आप लोगों की के लिए काम करते हैं और चाहते हैं कि सब लोग एक जैसे हो तो इसमें बहुत सी जो चैलेंजेस है वो आ सकती है और इसमें ये एक चैलेंज है कि आप किस तरह इसको मैयर करेंगे। अवे फ्रॉम होम रेफ्यूजीज एंड इंटरनली डिस्प्लेस्ड पीपल आर ऑफन फेस्ड विद बैरियर्स टू एक्सेस बेसिक सर्विसेज। हमारे अपने मुल्क में आप देखें ना कि ये इंसान सारी दुनिया में एक इंसान अल्लाह ने पैदा किया है, फिर उसको जो फ़िरकों में
तकसीम किया है तो उसको पहचानने के लिए किया है फ़िरकों में तकसीम। अब एक बंदा है वो हमारे जो फाटा में, जो पहले उसको फाटा कहते थे, उधर रहता था, और जब वो डिस्प्लेस हुआ तो उसको हमने एक किरदार का नाम दिया आईडीपी। अब वो जब आईडीपी आप उसको कहेंगे तो वो फिर उसको ये लगेगा कि यार मैं इन जो यहाँ पर जहाँ पर रहते हैं उन लोगों से थोड़ा सा मुख्तलिफ। अब हमने क्या करना है, हमने ये करना है जो लोग डिस्प्लेस हो गए हैं उनके लिए भी उतनी ही आसानियां पैदा करना है जो जहां पर वो जो आम लोग रहते हैं, जो पहले से मौजूद लोग हैं, उसी की तरह जो आईडीपी से उसके लिए भी आसानियां पैदा करना है। एंड ये किसकी जिम्मेदारी है, ये स्टेट्स की जिम्मेदारी है। स्टेट की जिम्मेदारी इसलिए है कि एक तो होती है नेचुरल डिजास्टर, उसको तो आप पहले से कुछ ऐसे डिजास्टर्स हैं जिसको आप पहले से प्रिडिक्ट नहीं कर सकते, लेकिन जिसको जो मैन मेड डिजास्टर है उसको तो आप असेस कर सकते कुछ लेवल पर। और इसके लिए ये है कि अगर आप एक इलाके में ऑपरेशन करना चाहते हैं तो इससे पहले जो वहाँ पर मकीन है उस इलाके के, उसके लिए आपने वो चीज़ी पहले से आपने उसके लिए प्रोग्राम बनाना है कि जब ये लोग वहाँ से डिस्प्लेस होंगे तो ये कहाँ पे जाएंगे, उनको क्या क्या उनकी ज़रूरतें होंगी और हम क्या कर सकते हैं। तो स्टेट है उधर, स्टेट्स हैव ए रिस्पांसिबिलिटी टू इंश्योर दैट ऑल रिफ्यूजीज आईडीपीज आर ग्रांटेड द राइट टू एडुकेट सर्विसेज विदाउट रिगार्ड टू देयर लीगल रेजिडेंस nationality or other classification that may serve as hindrances. Like all individual refugees, IDPs should have access to information and the opportunity to participate in decision-making processes that affect their rights. अब हमने अलमिया हमारा भी ये है कि हम तो अगर किसी इलाके में ऑपरेशन हो रहा है तो हम ह्यूमैनिटेरियन ऑर्गेनाइजेशन को तो पहले पता नहीं होता। जब पता होता है तो हम खुद से कुछ चीज़ें पहले से हमने कहीं पे वो तजर्बा किया होता है तो वो चीज़ें उठा के उन लोगों के लिए फिर ह्यूमैनिटेरियन बेसिस पर हम वो चीज़ें मुहैया करने की कोशिश करते। लेकिन अक्सर ऐसा होता है कि जो हमने प्लान किया होता है उन लोगों की ज़रूरत नहीं होती। एक मिसाल मैं आपको देता हूँ, हमारी एक मीटिंग जिसे मैं क्लस्टर्स में बहुत जाया करता था और अभी भी जो मुख्तलिफ वर्किंग ग्रुप से उसमें हिस्सा ले रहा हूँ, तो एक ऑर्गेनाइजेशन थी उन्होंने अपनी वो जो इंफॉर्मेशन शेयर कर रहा था कि हमने उन इलाके में सोप तकसीम किया, हाइजीन सेशन की, लेकिन मसला उधर एक था और ये था कि उधर पानी नहीं था। तो इससे आप अंदाज़ा लगाइए कि हम ऊपर से चीज़ों को उधर करते हैं, उधर असिस नहीं करते, उधर लोगों से पूछते नहीं कि आपका भाई मसला क्या है। अगर हम ये नहीं है कि आप ये बहुत टाइम लेगा, ये है कि आप इमरजेंसी के अपने वो एसओपी से उसमें आप एक दो दिन में सारी चीज़ें करके लोगों की जितनी भी ज़रूरतें हैं वो आप उससे पूछ सकते हैं। लेकिन कभी ऐसा भी होता है कि जहाँ पर पानी की ज़रूरत हो और हम ये उनको सोप दे दे, साबुन दे दे, तो पहले आप उनसे पूछ लें कि आपको भाई क्या ज़रूरत है, तो फिर उसको आप उस पैराए में देखते हैं, उसको आप पीछे नहीं छोड़ते, उसको डिसीजन मेकिंग में शामिल करते हैं। तो यही जो कोट है ना, लीव नो वन बिहाइंड, तो उस पर वो पूरा होता है। अब गैप्स कहाँ पर है, गैप्स हैं फाइनेंस एंड फंडिंग, ये भी एक गैप है। इनसफिशिएंट डेटा रेजिंग एंड इवैल्यूएशन मैकेनिज्म, ये भी एक गैप है। लैकिंग ऑफ कोऑर्डिनेशन ऑफ एक्टर्स, कोऑर्डिनेशन के दरमियान भी कोई जो कोऑर्डिनेशन वो कभी नहीं होती जब डिजास्टर आ जाता है। इंक्लूसिविटी ऑफ मार्जिनलाइज ग्रुप्स नॉट वेल डिफाइंड, ये है ना कि हर एक बंदे को, हर एक को हम इसी अपने जो प्रोग्राम है, जो फैसिलिटेशन है, उसमें हम उसको एक्सक्लूसिव पैराई पर नहीं ले आते, उसको हम लोगों को शामिल नहीं करते।
लेकिन पॉलिटिकल विल ऑफ गवर्नमेंट टू इम्प्लीमेंट, ये भी एक बड़ा सबसे अहम चीज़ जो है ना, सर्विसेज देना ये गवर्नमेंट का काम है, तो वो उसका भी विल नहीं होता, बस वो अपना पॉलिटिकल एक एजेंडा है उसको लेकर और सारी चीज़ें करता है। लैक ऑफ प्रॉपर अकाउंटेबिलिटी मैकेनिज्म, ये भी नहीं, तो जो जिसने भी जो किया बस वो चला गया और उसकी अकाउंटेबिलिटी और ये चीज़ भी नहीं है, और जो करता है बाज़ दफ़ा वो कोई पूछता भी नहीं। मिसिंग नॉट विल डिफाइंड इंडिकेटर, इसमें इंडिकेटर्स भी मिसिंग है, विल डिफाइंड नहीं होती। इस तरह इनसफिशिएंट सिविक स्पेस फॉर पार्टिसिपेटरी इम्प्लीमेंटेशन एंड मॉनिटरिंग, इसमें हम फिर भी लोगों को इंगेज नहीं करते मॉनिटरिंग और इम्प्लीमेंटेशन में। वैसे तो हम प्रोजेक्ट डॉक्यूमेंट्स और इन चीज़ों में हम करते हैं, प्लेच करते हैं, लेकिन बाद में प्रैक्टिकली ये चीज़ें हमने बहुत कम देखी। और लैकिंग अवेयरनेस इन पॉपुलेशन, और पॉपुलेशन में भी अवेयरनेस नहीं होती, कभी कभी उनको पता भी नहीं होता कि मुझे ये सहूलत कहाँ से मिलेगी, कौन ये सहूलत हमें देगा, मुझे कहाँ पर रजिस्टर होना है, मुझे कहाँ पर फिर ये हॉस्पिटल में जाना है, ये भी पॉपुलेशन में नहीं होती। तो ये बहुत से ये चंद गैप्स है जो इसमें मैंने आइडेंटिफाई की है। अच्छा, अब एंट्री पॉइंट ऑफ जॉइंट एक्शन क्या है, तो इसमें यह है कि फोकस ऑन लीव नो वन बिहाइंड एज यूनिवर्सल एस्पेक्ट, इस पर हम फोकस करें। डेटा नीडेड टू क्लोज नॉलेज गैप, ये भी हम इंश्योर कर सकते हैं कि हम डेटा जब इकट्ठा करें तो जितनी भी गैप्स है उसको हम फिल कर सकते हैं। इंक्लूसिव अप्रोच में हम रेजिंग वॉइसेस है, एम्पावरमेंट है, इस तरह पोस्टर सोशल अकाउंटेबिलिटी में है, होल्डिंग गवर्नमेंट टू अकाउंट, ये तो एक चैलेंज है। इंक्रीज अकाउंटेबिलिटी ऑफ एनजीओ टुवर्ड्स मार्जिनलाइज्ड ग्रुप, ये हम तो कर सकते हैं एज ए ह्यूमैनिटेरियन। इस तरह फिर कोऑर्डिनेशन अक्रॉस सेक्टर है, ओनली वर्क विद सिविल सोसाइटी एंड ऑफिशियल डिसीजन मेकर वर्क टुगेदर ऑन दिस। तो ये चंद जॉइंट एक्शन पॉइंट है जिसको हम इंश्योर कर सकते हैं। अच्छा, हमने अभी तक कुछ किया क्या है, हमने ह्यूमैनिटेरियन ने अभी तक जो किया है, आइडेंटिफाई मार्जिनलाइज कम्युनिटीज मेजरिंग देयर इंक्लूजन एंड डेवलपमेंट इनइक्विलिटी इन प्रोग्राम साइकिल, ये तो हम मैंने डॉक्यूमेंट लेवल पर हम करते हैं। अच्छा, एंगेजमेंट के लेवल पर अरेंज ऑफ मॉनिटरिंग टूल्स वर अप्लाइड बाई सी एस ओ जो कम्युनिटी लेवल पर है, आर ट्रेंड एंड कम्युनिटी मेम्बर टू कैप्चर प्राइमरी एंड सेकेंडरी डेटा इंक्लूड इंडिविजुअल स्टोरीज वॉइस, हम इसी पर रिलाई करते हैं, लेकिन ये भी उतने असर पे नहीं, क्योंकि आप एक स्टडी या एक स्टोरी पे काम करते हैं तो इसमें आप अपनी तरफ से 50% अपनी तरफ से चीज़ें डाल लेती है, और जो वहाँ पर ग्राउंड रियलिटी है उस वो इतनी नहीं नज़र आती। इस तरह एम्पावरमेंट पे डेवलप पॉलिसी रिकमेंडेशन टू एड्रेस एक्सक्लूजन ऑफ टारगेट ग्रुप्स एंड फैक्टर्स कंट्रीब्यूटिंग टू इट, डिस्कस हम कम्युनिटी रिप्रेजेंटेटिव एंड अथॉरिटी एट लोकल एंड नेशनल, ये सारी चीज़ें हमने की है, लेकिन फिर भी हम उस काज में जिसको जो कि आज का हमारा टॉपिक है उससे हम थोड़े से नहीं बल्कि आप कह रहे बहुत पीछे हैं, और इसके लिए काम करना। इस की कंक्लूजन इस टॉपिक का है कि लीविंग नो वन बिहाइंड इज नॉट प्रॉपरली एड्रेस इन मॉनिटरिंग रिव्यू एंड इम्प्लीमेंटेशन, ये आप लोग सब लोगों को पता है। टू मेक इम्प्लीमेंटेशन रेलिवेंट टू मार्जिनलाइज ग्रुप इट मस्ट बी मेन स्ट्रीम अक्रॉस ऑल नेशनल पॉलिसीज प्लस इंटरनेशनल कमिटमेंट, ये सारी चीज़ें अगर हम नेशनल अपनी जो पॉलिसीज़ है और इंटरनेशनल जितनी भी हम ट्रीटीज़ और कमिटमेंट और एग्रीमेंट करते हैं उसमें ये सारी चीज़ों को हमने लेना है। टू इन्फॉर्म पॉलिसी प्लानिंग मोर लोकली रूटेड डेटा एंड रिसर्च इज़ नीडेड, इसके लिए आपने ग्राउंड लेवल पर रिसर्च की ज़रूरत है, और रिसर्च जो है ना फिर पॉलिसी लेवल पर उसको आपने डिसमिनेट करना है। Our work showed that community members, when armed with proper tools and knowledge, have the capacity to monitor the implementation in their own area and inform local decision making and planning. जब आप अपना जो आपका target group है, जो आपका target beneficiary है, आप उसके साथ सारी चीजें share कर लेंगे,
उसको आप इक्विप करेंगे तो फिर वो जो उनके लिए हो रहा है वो खुद से उसको मॉनिटर करेगा, उसके इम्प्लीमेंटेशन में आप उसको इंगेज करें तो फिर वो चीज़ से बेहतरीन की तरफ ले जाएगा। लेकिन अगर ये चीज़ें आप उसको इन्वॉल्व नहीं करेंगे और जो जिसके लिए काम करते हैं उन तक आप यानी सही तरीके पहुंचेंगे नहीं, तो फिर ये आपका जो जितनी भी हम एफर्ट्स करेंगे वो जो है ना वो इसका कोई फायदा नहीं। थैंक यू वेरी मच। बहुत शुक्रिया जस भाई, थैंक यू फॉर सच अ कॉम्प्रिहेंसिव प्रेजेंटेशन ऑन दिस वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक। और आप फ्लोर जो है वो ओपन है पार्टिसिपेंट्स के लिए, अगर आप लोगों का कोई क्वेश्चन है या कोई आप कोई पॉइंट शेयर करना चाहते हैं तो आप रेज हैंड कर सकते हैं या चैट बॉक्स में लिखें, चैट बॉक्स के थ्रू भी हम उसको मॉनिटर करके हम आपके क्वेश्चन को रिस्पॉन्ड कर देंगे। जी भाई साहब। जी सर, शक्कर साहब आपकी आवाज़ आ रही है। जी जी, थैंक यू वेरी मच। पहले तो मैं एजाज साहब का शुक्रिया अदा करता हूँ कि उन्होंने एक ऐसा टॉपिक जिस पे कि खास तौर पे इस वक्त पाकिस्तान के अगर हम ये कोविड के एंगल से देखें, इससे पहले जो सिचुएशन है उसमें इसकी बड़ी ज़रूरत है। ना सिर्फ इसे बल्कि चूँकि जब ये MDG से SDGs की तरफ ट्रांसफॉर्म हो रहे थे, इत्तेफाक से उस डेवलपमेंट प्रोसेस में मैं खुद UNDP बैंकॉक में रीजनल सेंटर से इसको देख रहा था साउथ एशिया के प्रोग्राम इंचार्ज के तौर पर। जब ये जो लीव नो वन बिहाइंड का कॉन्सेप्ट एक्चुअली ये पीछे से चला आ रहा था, इसीलिए जो जब एनालिसिस हो रहा था कि MDGs क्यों ज़्यादा वर्क नहीं कर सके तो उसमें यही बात थी कि उसमें इंक्लूसिविटी का एलिमेंट बहुत कम था। तो इस तरफ हम आए, अब इजाज़ साहब ने इस पर तवज्जो दिलाई है, दो तीन चीज़ें जो बहुत अहम हैं। एक तो नीड असेसमेंट है, लीव नो वन बिहाइंड का जो कॉन्सेप्ट है इसमें इजाज़ साहब ने राइटली पॉइंट आउट किया कि इसमें जो कॉन्सेप्ट है नीड असेसमेंट ऑफ दी पीपल हु नीड ह्यूमैनिटेरियन असिस्टेंस। अब मैं आपको दो मिसालें यहाँ देना चाहूँगा क्योंकि पहले मेरा थोड़ा सा एक्सपीरियंस साउथ एशिया में, तो जब मैं साउथ ईस्ट एशिया में गया तो टैकलोबान में हयान के बाद वहाँ पे लोगों के दरमियान जब बातचीत हुई तो वहाँ हमने देखा कि बिल्डिंग तो टूट गई थी लेकिन कुछ जो टॉयलेट सीट्स थी वो इंटैक्ट थी। अब ये कि वीमेन हैव टू वेट अंटिल डार्क कि वो टॉयलेट यूज करने के लिए कहीं बाहर जाए, तो वहाँ पे हमने देखा कि आई वॉज विजिटिंग ए ब्रंगाए, एक यूनियन काउंसिल वहाँ की थी टैकलोबान में, तो ये सीट का देख के वहाँ, क्योंकि इससे पहले क्लस्टर का भी जिक्र किया जा साहब ने, क्योंकि क्लस्टर में बहुत सारी चीज़ें सामने आती हैं तो वो कलेक्टिव डिसीजन मेकिंग में, खासतौर पर मैं जो ह्यूमैनिटेरियन आप और हम जो काम करते हैं उसका जिक्र कर रहा हूँ, गवर्नमेंट का इसमें वो नहीं है। तो वहाँ पर एक बात हुई थी, कंपनी ने प्रेजेंटेशन दी थी, एक पीपू नाम की कंपनी थी जो एक जैसे टेंट टाइप होता ना इस तरह का एक टॉयलेट का एक वो ना शेड प्रोवाइड करते थे। तो इमीडिएटली आर टीम डिस्कस दिस और हमने कोशिश की कि वहाँ पे जब उनसे पूछा नीड से, उन्होंने कहा जी हमें इसके गिर दीवार अगर बन जाए तो ये टॉयलेट सीट हम यूज़ कर सकते हैं, जबकि हम अलग से टॉयलेट बनवा के कम्युनिटी से दूर बनाने की बात सोच रहे थे। बट इमीडिएटली इट वर्क, उनकी नीड थी कम्युनिटी की, तो हमने उस कंपनी से रब्ता किया, उन्होंने आके वो टेंट लगा दिए। तो दिस इज यू नो वन ऑफ गुड एग्जाम्पल, लीव नो वन बिहाइंड और नीड असेसमेंट के हवाले से इजाज़ साहब ने कहा। फिर जो डाटा शेयरिंग का है, नॉलेज गैप के हवाले से जो आपने बात की इजाज़ साहब, वो बहुत इम्पॉर्टेंट पॉइंट है क्योंकि डुप्लीकेशन की बजाय अगर हम रेप्लीकेशन पे थोड़ा करें, डाटा शेयरिंग हो, और जैसे अभी NHN एक हमारे पास प्लेटफॉर्म है, यहाँ से हमें बहुत सारी चीज़ें ये है कि जब चाहे वो मायूस साहब ईमेल के जरिए भेजते हैं या बाकी जरिए, वो हमें एक शेयरिंग हो रही होती, कुछ लोग जो इस लूप से आउट हैं उनकी शेयरिंग भी हम यहाँ पे ला सकते हैं, तो उसको ऐसे एड्रेस कर सकते हैं। जो गैप का जिक्र किया जा साहब ने वो बहुत इम्पोर्टेंट, CSO गवर्नमेंट का, ये एक लाइजन NHN की तरफ से जारी भी है और थोड़ा सा इसको हम मजीद इन्हांस करें तो मैं समझता हूँ कि इस गैप को भी हम आगे पूर करने में अपना किरदार अदा कर सकते हैं। बहुत शुक्रिया। बहुत शुक्रिया शक्कर साहब। मिस सना जो अधिकार उन्होंने रेजेंट किया है, वी लॉस्ट सना के, आपको कुछ शेयर करना चाह रही हैं, क्वेश्चन करना चाह रही हैं तो प्लीज स्पीक। थैंक यू मायो एंड इजाज, रियली वेरी इंफॉर्मेटिव एंड गुड प्रेजेंटेशन, थैंक यू फॉर दिस प्रेजेंटेशन। एक्चुअली डॉक्टर शफकत ने इतना डिटेल के साथ और विद अ वेरी गुड ग्राउंड एग्जाम्पल के साथ उस चीज को एक्सप्लेन किया है और आई एम रियली हैप्पी। मैंने जैसे ही देखा कि डॉक्टर शफकत अपना, क्योंकि
हमारे लिए बहुत इम्पोर्टेंट है कि हम अपने पर्सनल एक्सपीरियंसेस शेयर करें. बुकिश बातें बहुत हो जाती हैं, लेकिन अगर हम अपने पर्सनल एक्सपीरियंसेस शेयर करें और जो हमारी लर्निंग्स हैं हम उसके बेस पे एक एग्जांपल सेट करें फॉर अदर कम्युनिटीज के हम किस तरह से इन इन एस्पेक्ट्स पे काम कर सकते हैं और उनके ऊपर हम वी कैन बिल्ड बैक बेटर. जो बात अभी डॉक्टर शफकत ने भी की और ड्यूरिंग द प्रेजेंटेशन भी आई, इन्फॉर्मेशन इज अ रियली वेरी इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट, स्पेशली जब हम लीव नो वन बिहाइंड की बात करते हैं. अगर हमें हर एस्पेक्ट की, हर हर कैटेगरी की इंफॉर्मेशन मिल रही है, एंड इट शुड बी अ टू वे फ्लो ऑफ इंफॉर्मेशन रादर देन वन वे फ्लो ऑफ इंफॉर्मेशन, तो उन वही बेस बनेगी आपकी इस एजेंडा को आगे लेके जाने की और इसको इंश्योर करने की दैट व्हाटएवर वर्क वी आर डूइंग, वेदर इट इज द प्रिपेयर्डनेस एलिमेंट, वेदर इट इज द रिस्पांस एलिमेंट और रिकवरी एलिमेंट, हम उसमें किस तरह से इस प्रिंसिपल को इंश्योर करें कि वो नो वन शुड बी लीव बिहाइंड एंड वी शुड टेक केयर ऑफ ईच एंड एवरी सिंगल पर्सन ड्यूरिंग आवर ऑपरेशंस. इंफॉर्मेशन के लिए एनएचएन ने, डॉक्टर शफकत ने बिल्कुल ठीक मेंशन किया, एनएचएन अपना रोल बहुत अच्छा प्ले कर रहा है. उन्होंने प्लेटफॉर्म्स बनाए हैं, उन्होंने सिस्टमैटिक अप्रोच अडॉप्ट की है, लेकिन एक हर्डल जो है वो अभी भी ये है कि अभी भी कुछ चंद अदारे हैं, चंद प्लेटफॉर्म्स हैं जहाँ से इंफॉर्मेशन आ रही है. अगर हम हर अदारे को, और मैं जब हर अदारे की बात करती हूँ तो उसमें मेरे लिए सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट लोकल अदारा है, वो जो ग्राउंड पे बैठा हुआ है, वो जो डिस्ट्रिक्ट में मौजूद है, अगर वो अपनी इंफॉर्मेशन, एंड प्लीज इस चीज के लिए कभी भी मत घबराएं कि लैंग्वेज क्या है, इस चीज के लिए कभी भी मत कहें कि भाई अंग्रेजी में हम सही तरीके से अपना डाटा प्रेजेंट नहीं कर सकते या इंफॉर्मेशन शेयर नहीं कर सकते. ये इन चीजों को प्लीज फॉरगो कर दें, इंफॉर्मेशन शेयर करें, ऑथेंटिक इंफॉर्मेशन शेयर करें, क्रेडिबल इंफॉर्मेशन शेयर करें, ताकि हो सकता है आपकी उस इंफॉर्मेशन की बेस पे बहुत सारे अदारे मिलके एक अच्छा काम उस कम्युनिटी के लिए कर सके. सो अगर हम चाहते हैं कि हमने आगे, मेरे पर्सनल पॉइंट ऑफ व्यू से कोऑर्डिनेशन, कम्युनिकेशन, इंफॉर्मेशन, दीज आर द थ्री की कॉम्पोनेंट्स किसी भी रिस्पॉन्स, किसी भी ऑपरेशन, किसी भी एक्टिविटी के लिए. सो इफ वी रियली बिलीव दैट वी शुड नॉट लीव एनीवन बिहाइंड, फॉर दैट पर्पस वी हैव टू कम फॉरवर्ड एंड वी हैव टू टेक द स्टेप. ओवर एंड थैंक यू. थैंक यू वेरी मच. थैंक यू सनम. और आपने बहुत राइटली पॉइंट आउट किया, और जैसे प्रेजेंटेशन में भी बताया गया, इंफॉर्मेशन, अगर इंफॉर्मेशन नहीं होगी तो ये भी पता नहीं चल सकेगा कि कोई पर्सन जो है वो लेफ्ट बिहाइंड हुआ है कि नहीं हुआ. तो उसके लिए इंफॉर्मेशन जो है, it has a very important role. एक बात मैं ऐड करना चाहता हूँ, इंफॉर्मेशन के लिए ग्राउंड पर जाना चाहिए. ये सेकेंडरी डेटा भी आपको मदद देगी, लेकिन आप हमारे कुछ इस तरह चीज़ें होती हैं कि सेकेंडरी डेटा जो है ना, एक और आपको एक कवर शेप देती है, और जो प्राइमरी डेटा है वो एक और शेप देती है. तो इसलिए मैं जहाँ भी होता हूँ मैं लोगों को कहता हूँ कि आप इंफॉर्मेशन कलेक्ट करने के लिए ग्रास रूट लेवल पर जाए. इससे आपको जो है ना प्रोग्रामिंग में और इस फैसिलिटेशन में आप लोगों को मदद मिलेगी. थैंक यू. थैंक यू जॉर्ज. आई थिंक किसी और का कोई क्वेश्चन नहीं है, कोई कमेंट नहीं है, तो मैं आप सबका बहुत शुक्रिया करूंगा, अदा करूंगा फिर से कि आप लोगों ने हमें ज्वाइन किया आज के सेशन के लिए. बहुत शुक्रिया एजाज साहब का जिन्होंने हमें ये प्रेजेंट किया, एक इम्पॉर्टेंट टॉपिक. और इसी के साथ ही हम आज का ये सेशन ख़त्म करते हैं. थैंक यू ऑल फॉर ज्वाइनिंग, और खुदा हाफिज़. खुदा हाफिज़. थैंक यू वेरी मच.